हे नाथ, मुझे ये बताओ कि भगवान सगुन है या असगुन है। हे माँ, तुम्हारी प्रभु के प्रीति देख करके मुझे अति प्रसन्नता हुई। पूछ रही हो कि जिन प्रभु का नाम
हम रात दिन हमेशा सुमिरन करते हैं, जिनका जाप करते हैं, उनके विषय में तुम पूछ रही हो कि प्रभु सगुण है या निर्गुण है। तो हे उमा, सगुण नहीं या गुण नहीं, नहीं कछ भेदा। हमारे प्रभु तो सगुण व निर्गुण दोनों हैं। हे उमा, आनन रही सकल रच भोगी, आनन रही। प्रभु सगुण व निर्गुण दोनों हैं, इनके बीच में कोई भेद नहीं है। सगुण व निर्गुण के बीच में कोई भेद नहीं है। हे उमा, प्रभु को 4 बार अवतार लेना पड़ा। एक बार जब समुद्र का लड़का, समुद्र का बेटा जालंधर बहुत ही बलशाली हुआ, जिसने समस्त राजाओं को, समस्त देवों को अपने बस में कर लिया। उसे कोई जीत नहीं सकता था, क्योंकि उसकी पत्नी वृंदा पतिव्रता थी। उमा वृंदा पतिव्रता थी, जिसके पतिव्रत धर्म के कारण उसको कोई हानि नहीं पहुंचा सकता था। हे मां, और दूसरे जन्म की कथा सुनो, मैं तुम्हें बता रहा हूं। एक बार जय और विजय को सप्त ऋषियों ने श्राप दे दिया था
उन्होंने सब ऋषियों से थोड़ी सी त्रुटि की। उसी त्रुटि के कारण सब ऋषियों ने उन्हें श्राप दे दिया था। जो रावण और कुंभकर्ण बनकर उत्पन्न हुए। हे उमा, एक जन्म में भगवान ने दंत वक्र और शिशुपाल का वध करने के लिए अवतार लिया था। जो कृष्ण के रूप में संसार जानता है। हे उमा, चौथा कारण भगवान के अवतार लेने का। इसी तीसरे कारण में भगवान ने हिरण्यकश्यप और हिरण्याक्ष का वध करने के लिए अवतार लिया, जो दो रूपों में विभाजित है। पहला, हिरण्याक्ष के वध के लिए प्रभु ने 12 अवतार लिया, 12 अवतार लिया और हिरण्याक्ष का वध किया। पृथ्वी को रसातल से लेकर के अपने नथों पर रख के भगवान वाराह पृथ्वी को वापस लाए। हिरण्याक्ष का भाई हिरण्यकश्यप, जिसके वध के लिए हे उमा भगवान ने नरसिंह अवतार लिया। हाँ उमा, नरसिंह अवतार लिया। और जो चौथा कारण मैं तुम्हें बताने जा रहा हूं, चौथा कारण इस प्रकार है गिरजा। एक जन्म कार्य एक बार परम ज्ञानी नारद जी के कारण प्रभु को अवतार लेना पड़ा। हे उमा, नारद जी को भगवान ने नारद जी ने भगवान को श्राप दे दिया था, जिसके कारण प्रभु को राम के रूप में अयोध्या के नरेश दशरथ के पुत्र के रूप में जन्म लेना पड़ा। हे उमा,
मैं उन्हीं भगवान श्री राम का सेवक हूँ, उन्हीं का जाप कर रहा हूँ। श्री राम